अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है तमाम बहनों का। अल्लाह से दुआ है आप जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें। आज मैं बना रही हूँ फ्राई बैंगन की रेसिपी है और इसमें क्या क्या डलता है वो भी बताती हूँ। पहले मैं इसके थोड़े से जो फ़ायदे हैं वो आपसे शेयर करती हूँ। जो है बैंगन, इनमें विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी पाया जाता है। इनका मजाज जो है वो गर्म खुश्क है। उसके अलावा ये मैदे को ताकत देते हैं। इनके इस्तेमाल से कब्ज़ का मसला है वो जो हल हो जाता है। अगर आपको कब्ज़ है तो आप बैंगन का इस्तेमाल करें। बैंगन के इस्तेमाल से गैस को भी ख़त्म किया जा सकता है, पेट की गैस ख़त्म होती है। उसके अलावा बलगम को ख़त्म करते हैं। अगर किसी की चेस्ट में बलगम है, सीने में, तो वो इनका इस्तेमाल करें। उसके अलावा बहुत सी बीमारियों से बचाते हैं, भूख की कमी को ख़त्म करते हैं। अगर आपको भूख नहीं लगती तो फिर आप बैंगन का इस्तेमाल करें। और भी इसके बहुत से फ़ायदे हैं, मैंने अपनी दूसरी एक वीडियो में भी शेयर किए हैं। खुश्की को ख़त्म करते हैं, सर की जो खुश्की है, और आपके बालों को मजबूत करते हैं। तो चलें जी, आते हैं रेसिपी की तरफ। तो रेसिपी ये है, आपने बैंगन जो है उन्हें पतले से यूँ कट करना है जैसे मैंने किए हैं। इनकी जो डंडियां हैं ना, आपने वो नहीं उतारनी। इस तरीके से आपने बैंगन को कट करना है और इसी तरीके से छोटी छोटी, जैसे बारीक सी लंबी फिंगर चिप्स काटते हैं वैसे इनके आलू कटेंगे। 2 मीडियम साइज़ की प्याज हैं, 2 टमाटर हैं, 1 टीस्पून अनारदाना है। लहसुन जो है, वैसे तो ये गर्म खुश्क हैं, इसमें लहसुन मैं नहीं डालती होती, बट ये जो रेसिपी है इसमें थोड़ा सा लहसुन का टेस्ट आना चाहिए, तो मैं बिल्कुल थोड़ा सा 1/2 टीस्पून के करीब लहसुन का पेस्ट शामिल करूँगी। हरी मिर्चें हैं, सूखा धनिया इसमें लाजमी शामिल करना है क्योंकि सारा जो इसका टेस्ट है सूखा धनिया और अनारदाना से ही है। और इसमें 1/2 टीस्पून हल्दी है, 1 टीस्पून नमक है और 1 टीस्पून लाल मिर्च है। तो चलें जी, मैं सबसे करती हूँ स्टार्ट जी। तो फ्लेम को करूँगी ऑन। तो इन्हें सबसे पहले मैं करूँगी गोल्डन सा करेंगे इन्हें, फ्लेम ऑन नहीं जी। तो इस तरीके से जो है बैंगन मैंने पैन में रख दिए हैं। 2 चम्मच ऑयल डाल के, नॉन स्टिक पैन है मेरे पास। बैंगन का जो कलर है वो गोल्डन हो जाएगा, फिर हम इसकी साइड चेंज करेंगे। इसी तरह से सारे बैंगन जो है उन्हें मैं गोल्डन करूँगी। तो बड़ा मज़े का ये टेस्ट होगा और बड़ी मज़े की ये रेसिपी है। चलें जी, इंतज़ार करते हैं, साथ साथ इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं क्योंकि ये काफ़ी टाइम लेंगे गोल्डन होने में सारे बैंगन जी। बैंगन जो है वो गोल्डन हो चुके हैं। इस तरीके से मैंने बैंगन जो है वो सारे गोल्डन कर लिए, ये कलर आएगा। उसी तरीके से अब जो आलू हैं उनको मैंने, उनका कलर जो है गोल्डन कर लिया है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। तो बस अब मैं इन्हें निकालूंगी और कढ़ाई में फिर रेसिपी स्टार्ट करती हूँ जी। तो अब ये मैंने कढ़ाई ली है, इसमें मैं ऑयल डालूंगी। और जो इसमें मेन चीज़ थी वो मैं भूल गई आप लोगों को बताना। इसमें 1 टीस्पून के करीब मैं इसमें अचार गोश्त मसाला भी शामिल करूँगी। तो ऑयल मैं थोड़ा कम रखूँगी क्योंकि बैंगन में और आलू में ऑलरेडी ऑयल होगा। तो जैसे ही ऑयल गर्म होगा इसमें मैं शामिल कर दूँगी प्याज जो मैंने कट करके रखी थी। ये हमारे खड़ा मसाला बैंगन होंगे, मतलब प्याज को हमने बिल्कुल मैश नहीं करना। तो जैसे हम करेले बनाते हैं, उसी तरीके से ये मसाला होगा इनका। तो चलें जी, जब तक हमारी प्याज सॉफ्ट होती है मैं इस्तग़फ़ार पढ़ती हूँ साथ साथ और इंतज़ार करती हूँ कि ये हो जाएँ। तो आप भी लाज़मी पढ़ा करें, अल्लाह का जिक्र किया करें। जब भी आप कुकिंग करें तो साथ में अल्लाह का जिक्र करेंगे तो आपके खाने में बरकत होगी और बहुत सी बीमारियों से बचेंगे। अच्छा जी, जब तक ये प्याज सॉफ्ट होती हैं मैं आपसे शेयर करती हूँ इन आलू बैंगन के साथ एक चटनी है जो बड़ी मज़े की लगती है, वो लाजमी आप भी बनाएं। चटनी के लिए आपने लेना है हरा धनिया, हरी मिर्च और एक टुकड़ा लहसुन का। तो इसे अच्छे से आप चटनी को पीस लें। उसमें आप दही शामिल करें। तो इन बैंगन के साथ अगर आप वो चटनी खा लें उसी तरीके की बना के, तो
सच्ची में आप मुझे दुआएं देंगे, इतना मज़े का ये टेस्ट है। मुझे ये जब से रेसिपी का पता चला, मैं अब ज़्यादातर यही बनाती हूँ, काफ़ी तकरीबन 2 साल से। तो मेरी सिस्टर आई थी, उन्हें बड़ी ये रेसिपी मेरी पसंद आई, तो मैंने सोचा आज ये शेयर करती हूँ ताकि वो भी ये ट्राई करें लाजमी। और साथ में वो चटनी आपने लाजमी बनानी है जो मैं आपको बता रही हूँ। और जो बच्चे आपके खाना नहीं खाते, कम खाते हैं, उन्हें भूख के सिरप पिलाने से बेहतर है आप बैंगन खिलाएं। अगर वो बैंगन पसंद करते हैं तो इंशाल्लाह उनका वो जो मसला है कि भूख नहीं लगती वो भी हल हो जाएगा। चाहे आप बैंगन के पकौड़े बना के उन्हें खिलाएं, चाहे बैंगन और चावल बना के खिलाएं, पर बैंगन लाजमी उन्हें खिलाएं। तो जी ये लाइट सा गोल्डन हो चुका है तकरीबन। प्याज को थोड़ा हमें सॉफ्ट ही करना है। लहसुन जो है ना, इसमें मैं तकरीबन इतना सा थोड़ा सा शामिल कर रही हूँ, सिर्फ टेस्ट लाना है इसमें लहसुन का। बाकी ये देखिए मैं छोड़ रही हूँ साइड पे। तो लहसुन को थोड़ा सा मैं सौते करूँगी। तो जैसे ही लहसुन की थोड़ी स्मेल ख़त्म होगी, फिर मैं साथ ही इसमें टमाटर शामिल कर दूँगी। इस रेसिपी में जो मेन काम है ना वो ये है कि आपने जो बैंगन गोल्डन करने हैं और आलू जो है ना चिप्स की तरह कट करने, उन्हें गोल्डन करना है। सारा टेस्ट फिर उन्हीं से है। लहसुन जो है हो चुका है, अब मैं साथ ही इसमें शामिल कर दूंगी टमाटर। टमाटर को हम थोड़ा सॉफ्ट करेंगे और जो खड़ा मसाला होगा इन बैंगन में, बड़े मज़े के ये बैंगन हैं। जो इसमें मसाले हैं वो हैं जी सूखा धनिया और अनारदाना मेन मसाले हैं, और 1 टीस्पून अचार गोश्त मसाला। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं बिल्कुल, हमें इन्हें मैश नहीं करना। अब मैं यहाँ पे आके इसमें शामिल कर दूँगी नमक, सारे मसाले जो मैंने काट रखे थे। ये है जी नमक, ये 1/2 टीस्पून है हल्दी, 1 टीस्पून है सूखा धनिया, 1 टीस्पून है लाल मिर्च, और साथ में है ये 1 टीस्पून के करीब अनारदाना। तो अनारदाना जो मेरे पास है ये बाज़ार वाला अनारदाना बिल्कुल नहीं, ये यहाँ पे दरख्त हैं लगते ऐबटाबाद में। तो यहाँ की जो बूढ़ी औरतें हैं, आंटियाँ हैं हमारी जानने वाली, वो खुद से ये अनार तोड़ के फिर इनका ये अनारदाना तैयार करती हैं। और ये घर का अनारदाना है, बड़ा मज़े का और बिल्कुल फ्रेश है। और साथ ही इन मसालों को हम हल्के से इनकी भुनाई करेंगे और मैं इनमें डाल दूँगी हरी मिर्चें हैं मेरे पास, मैं ये साथ में साबुत इसलिए डालती हूँ, मुझे अच्छी लगती हैं। और 2 हरी मिर्चें जो है मैंने कट करके डाल दी हैं। इस तरह का ये मसाला होगा। थोड़ा सा इसे मैं मज़ीद करूँगी, थोड़ा सा इसमें मैं पानी शामिल करूँगी। अब यहाँ पे आज मैं अचार गोश्त मसाला जो है ना वो भी 1 टीस्पून इसमें शामिल कर दूँगी। बिल्कुल इतना सा आपने अचार गोश्त मसाला लेना है, ज़्यादा नहीं, वरना आपके जो बैंगन है इनका टेस्ट चेंज हो जाएगा। थोड़ा सा टच देंगे हम इन्हें बस अचार गोश्त के मसाले का।
अब वो जो आलू मैंने गोल्डन करके रखे थे, ये है, इनकी लुक आपको नज़र आती होगी। इस तरह से आपने आलू जो है इन्हें गोल्डन करना है। तो अब आलू मैं इसलिए पहले डाल रही हूँ, आलू जो है बिल्कुल गले नहीं, तो बैंगन जो है वो जल्दी गल जाते हैं, तो इसलिए फिर जो है ना मैं आलू पहले इसमें शामिल करूँगी। आप ये इसका लाजमी इस्तेमाल किया करें। इससे ये है कि अगर आपके किसी बर्तन में ऑयल है ना तो अच्छे से निकल जाता है, ऑयल वेस्ट नहीं होता। तो मैं इसका इस्तेमाल इसलिए करती हूँ। अब आलू के गलने का मैं वेट करूँगी, साथ साथ थोड़ी सी इसकी बुनाई करूँगी और मैं इस्तग़फ़ार पढ़ती हूँ, आप भी पढ़ा करें। और आपसे मैं शेयर करूँगी, एक दुआ है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लतु इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ये आयत है कुरान पाक की। अगर आप ये दुआ चलते फिरते कुकिंग करते पढ़ें तो आपके बहुत से मसाइल ऐसे हैं जो हल हो जाएंगे। अगर आपको रिज़्क़ की तंगी है तो अल्लाह ताला आपको ऐसी जगह से रिज़्क़ नवाजेंगे कि आप सोच भी नहीं सकते। तो बस करना ये है कि आप वज़ू बेवज़ू चलते फिरते इस आयत को पढ़ा करें। रब्बी इन्नी, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लतु इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। शुरू में आप बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करें, अगर ना भी पढ़ें तो भी बस इस आयत को आप ज़िक्र की तरह इसका विर्द करें। तो आपके देखते ही देखते इंशाअल्लाह आपके जो तंग दस्ती है अल्लाह पाक इस तरह से दूर करेंगे कि आप सोच भी नहीं सकते अल्लाह ताला कैसे कैसे आपकी मदद करेंगे। अच्छा जी, जो आलू है ना इसमें मैं थोड़ा सा पानी, आधा कप पानी डाल के इन्हें डांप दूँगी ताकि आलू जो है वो गल जाएँ। तो साथ में मैं थोड़ा और मज़ीद इंतज़ार करती हूँ। जी, आलू जो हैं वो गल चुके हैं। अब मैं इनमें डाल दूँगी जो बैंगन है, जो गोल्डन करके बैंगन मैंने रखे थे। इस तरह से कुछ इनकी लुक होगी। तो बस इन आलू और ये मसाले के साथ इनको मिक्स करेंगे और इसे फिर हम 5 से 6 मिनट तक दम में रखेंगे। तो इंशाल्लाह ये बैंगन जो है बड़े मज़े के तैयार हैं। ये ऐसी रेसिपी है कि ये मेरे बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं और बहुत ज़्यादा इसे खाना खा लेते हैं। आम रूटीन के मुताबिक वो ज़्यादा खाना खाते हैं जिस दिन मैं ये रेसिपी बनाती हूँ। तो ये आप लाजमी ट्राई करें, आपके बच्चे भी बहुत खुश होके खाएंगे। तो जी, मैं इसको लगा रही हूँ दम पे। मिक्स करने के बाद तो बस फिर इंशाल्लाह रेसिपी मेरी तैयार हो। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जो मेरी रेसिपी है हो चुकी है तैयार और ये इसकी फ़ाइनल लुक है। आप इसे लाजमी ट्राई करें, साथ में ये चटनी को लाजमी बनाएं और दुआओं में रखें मुझे याद। खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, फ़ी इमानिल्लाह।